IoT बोर्ड प्रोजेक्ट 14। इस प्रोजेक्ट में हम अपने IoT बोर्ड को एक अलार्म क्लॉक बनाएंगे, जिसमें हम लोग जो करंट टाइम है वो डिस्प्ले हो जाएगा 5110 नोकिया LCD के ऊपर, और इसी के ऊपर अलार्म टाइम जो आपने सेट किया होगा वो भी डिस्प्ले होगा। अब अलार्म टाइम सेट करने के लिए हम लोग कहाँ से किस चीज़ का इस्तेमाल करेंगे, वो ब्लिंक एप्लीकेशन के ज़रिए हम लोग अलार्म का टाइम यहाँ से इनपुट करेंगे और वो हमारे IoT बोर्ड में अलार्म का टाइम सेट हो जाएगा। तो उसमें हम लोग सबसे पहले इस कंट्रोलर के अंदर इस प्रोजेक्ट का कोड हुआ है। कोड अपलोड करने से पहले आपने इसमें अपने ब्लिंक प्रोजेक्ट का ऑथराइजेशन टोकन रखना है और उसके साथ साथ अपने लोकल वाईफाई राउटर का नेम और पासवर्ड भी इसके अंदर सेट करना है। LCD को इसमें प्लेस करते हैं। LCD का जंपर लगा होना चाहिए और उसके साथ साथ क्योंकि अलार्म जब एक्टिव होगा तो बजर जो है वो बजेगी, तो उसका भी यहाँ पे जंपर लगा होना चाहिए। हम लोग इसको पावर अप कर रहे हैं। यहाँ पे ये इस टाइम इंटरनेट के साथ कनेक्ट हो चुका हुआ है। ब्लिंक एप्लीकेशन जो है वो स्टार्ट हो चुकी हुई है, ब्लिंक का जो इसमें अंदर कोड है। अभी इसमें करंट टाइम शो हो रहा है पहले, और उसके नीचे अलार्म अभी मैंने कोई सेट नहीं किया हुआ तो वो 00 शो हो रहा है और नीचे डेट डिस्प्ले हो रही है। अब हम लोग अपने ब्लिंक एप्लीकेशन के ज़रिए अलार्म सेट करना देखते हैं। तो इसमें मेरे पास ये प्रोजेक्ट बना हुआ है, इसका ऑथराइजेशन टोकन मैंने अपने कोड के अंदर सेट किया हुआ है। तो हमने विजेट्स कौन सी लेनी है, तो उसमें मेरे पास टाइम इनपुट के लिए मैं टाइम इनपुट के नाम से ही विजेट है, ये मैं सिलेक्ट करूँगा। और इसके साथ साथ आगे जो मैंने अलार्म को कितनी देर के लिए एक्टिव रखना है उसके लिए मैं यहाँ पे न्यूमेरिक इनपुट कर रहा हूँ, जो मैं मिनट्स में इसको इनपुट दूंगा कि इतने मिनट के लिए मेरा अलार्म एक्टिव रहे। अब इसकी सेटिंग के लिए देखते हैं हम लोग, ये जो टाइम है ये मेरी वर्चुअल पिन नंबर 1 के ऊपर जा रहा है जो कि कोड के अंदर सेट है। आप अगर कोड में चेंज करेंगे तो यहाँ से भी आपको वर्चुअल पिन चेंज करनी होगी। और इसके साथ जो एक्टिव टाइम है अलार्म का वो वर्चुअल पिन नंबर 2 के ऊपर मैं इसको सेंड कर। तो यहाँ से अब हम लोग इसको ऑनलाइन जा रहे हैं। तो इसके साथ अब मैं यहाँ पे टाइम इनपुट करता हूँ। तो इस टाइम मुझे टाइम जो है वो 10:58 शो हो रहा है। तो अलार्म जो है वो भी हम लोग 10:58 का ही लगाते हैं। अगर जो बाय डिफ़ॉल्ट अलार्म का एक्टिव टाइम है वो 5 सेट हुआ है कोड के अंदर, आप चेंज करेंगे तो वो चेंज हो जाएगा, लेकिन अगर आपने कुछ भी नहीं सेंड किया तो वो बाय डिफ़ॉल्ट 5 मिनट्स रहेगा। तो इस टाइम ये टाइम जैसे ही गया है तो यहाँ पे अलार्म बज पड़ा है। और टाइम जो मैंने अलार्म सेट किया था 10:58 10 बज के इतने मिनट, तो वो आपके पास यहाँ पे डिस्प्ले हो गए हैं। ये 5 मिनट के लिए ये अलार्म बजता रहेगा। अगर तो मैं टाइम इसका कम करता हूँ, यहाँ से अभी मैंने कुछ भी नहीं इनपुट किया था, लेकिन अगर मैं अब इनपुट दे रहा हूँ, इसको मैंने जैसे ही क्लिक किया है तो ये 0 चला गया, तो 58 से ग्रेटर हो चुका हुआ है। तो इस टाइम ये अलार्म बंद हो गया। मैं अगर इसको मज़ीद बढ़ाऊँगा, मैंने इसको जो भी टाइम दिया हुआ था अलार्म का, उसे मैंने कहा कि 2 मिनट बाद आपने तक एक्टिव रहना है, तो वो 2 मिनट तक आप एक्टिव रहेगा इस टाइम के बाद। इसको मज़ीद कम कर देते हैं तो अब ये डीएक्टिव हो चुका हुआ है। अब यहाँ से मज़ीद टाइम भी दे सकते हैं। टाइम जो यहाँ से अलार्म का आपने इनपुट करना है उस चीज़ का ध्यान रखना है कि ये टाइम 24 आवर फॉर्मेट में जाएगा। तो जो भी टाइम हम यहाँ से इनपुट करेंगे वो यहाँ पे डिस्प्ले हो जाएगा। मैं 14:45 कर रहा हूँ। ओके कर दिया, तो यहाँ पे हमें 14:45 शो हो रहा है।